दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल सीरीज में, जिसमें हम आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत अच्छा पॉइंट, इफेक्टिव पॉइंट, जिसमें हम आपको उसके बेनिफिट्स भी बताएंगे कि उसको आपको करने से क्या क्या फायदा है। ये हम आपको बताएंगे क्लासिकल एक्यूप्रेशर में, सुजुक थेरेपी में। ठीक है, क्या क्या उसके बेनिफिट्स है, कैसे कैसे आपको उसका ट्रीटमेंट करना है। ठीक है दोस्तों, तो बात करते हैं हम अपने अगले पॉइंट की जो हम आपके लिए लेके आए हैं। ठीक है, तो वो जो हमारा नेक्स्ट आज का जो टॉपिक है, पॉइंट है, वो है हमारा K3 नंबर पॉइंट है। K3 जो हमारे क्लासिकल एक्यूप्रेशर में हमारे टखने के ऊपर होता है, ये इस जगह पॉइंट पे, यहाँ टखने के ऊपर बिल्कुल जस्ट। ठीक है, टखने के ऊपर आएगा K3 पॉइंट। और अगर हम बात करें सुजोग थेरेपी में, तो सुजोग थेरेपी में कहाँ होगा, ये हमारे मिडिल फिंगर में होगा। अगर मैं अपने हाथ में बताऊं सुजोग थेरेपी में, तो हमारी जो ये मिडिल फिंगर है, ये मिडिल फिंगर चाहे राइट हैंड की हो या लेफ्ट हैंड की हो, दोनों में आपको मैं इसकी लोकेशन बता दूंगा। ठीक है, ये पॉइंट आपका कहाँ पड़ेगा। ये बिल्कुल मिडिल फिंगर में यिन साइड में, यिन साइड होती है, इसमें बिल्कुल जॉइंट पे ये पॉइंट होगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, ये हमारे दोनों हाथ हैं, दोनों हाथ के मिडिल फिंगर है। अब पहले इसमें देखिए आप, ये है और ये जॉइंट पे बिल्कुल पॉइंट है। ठीक है, दिखे आपको, ये नेल के पास वाला ही पीछे वाला पहला जॉइंट है। ऐसे ही दोनों फिंगर में मतलब सेम लोकेशन पड़ेगी जॉइंट पे और कॉर्नर पे। ये बाहर वाली जो है इस कॉर्नर पे पड़ेगा, ये ऐसे। ठीक है, ये हो गया K3 पॉइंट आपका क्लासिकल एक्यूप्रेशर में और सुजुक थेरेपी में। ठीक है, अगर बात करते हैं हम कि इस पॉइंट के क्या क्या बेनिफिट है, इससे आपको क्या क्या फायदा मिलने वाला है। ठीक है, तो सबसे मेन जो पॉइंट है ये, इसका सबसे बड़ा जो बेनिफिट क्या है कि जितनी भी फीमेल्स को ल्यूकोरिया की प्रॉब्लम होती है, जिसको वाइट डिस्चार्ज बोलते हैं, ये उसको आपकी प्रॉब्लम को ठीक करता है। ठीक है, तो अब उसमें होता क्या है कि उसमें जो मतलब वजाइनल जो स्किन होती है, वो क्या है, लूज हो जाती है। तो क्या है ना, वो वाइट डिस्चार्ज को रोक नहीं पाती है। तो जब इस पॉइंट को आप लगाएंगे तो इस पॉइंट से वो हील हो जाएगी, तो आपका जो है वो प्रॉपर बैलेंस हो जाएगा। ठीक है, उससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। इसको आप डेली लगाएंगे तो इसको आपको धीरे धीरे ये फायदा हो जाएगा। जिसको जितनी प्रॉब्लम है उतना टाइम लगेगा। ठीक है, तो दूसरे पॉइंट पे आते हैं, जिन लोगों के हाथ पैर बहुत ठंडे रहते हैं उसको भी ये पॉइंट बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। ठीक है, और जिन लोगों के कान में आवाजें आती हैं उसके लिए भी इफेक्टिव पॉइंट है। तो 3 मैंने आपको पॉइंट बताया कि ल्यूकोरिया का, एक जिनके कान में आवाज आती है, और तीसरा आपको अभी जो मैंने बताया कि जिनके हाथ पैर ठंडे रहते हैं। इन 3 चीजों को याद रखिए, इन 3 चीजों के लिए आपको इसका ट्रीटमेंट करना है। लोकेशन आपको बता दिया, और इसका ट्रीटमेंट आपको कैसे करना है। अभी जो K3 जो क्लासिकल एक्यूप्रेशर में है, तो आप इसे ये जिम्मी लेके जिम्मी के द्वारा प्रेस कर सकते हैं, दबा सकते हैं। ठीक है, दूसरा, अगर आप उसमें नहीं करते हैं तो सुजुक थेरेपी में आप ये प्रोब लेंगे, इस प्रोब से आप इस K3 पॉइंट को ऐसे प्रेस करेंगे। ठीक है, ऐसे करना क्या है, चाहे क्लासिकल एक्यूप्रेशर या सुजोग में 10 से 15 बार इसको प्रेस करना है। पूरे दिन में हर 1 या 2 घंटे बाद प्रेस कर सकते हैं। दिन में 1 बार, 2 बार, 10 बार, जितना आपकी मर्जी हो उतने टाइम आप इसको पॉइंट को प्रेस कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप कहते हैं जी हमने प्रेस कर लिया है, या हम प्रेस नहीं करना चाहते हैं, हम किसी मैग्नेट वगैरह द्वारा ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, तो उसका भी ऑप्शन है। हालांकि आप प्रेस करके ट्रीटमेंट करके उस एरिया को साफ कर लो। मान लो आप अगर मसाज करते हो, ऑयल लगा के अगर मसाज करते हो इस पॉइंट की, ठीक है, तो उसके बाद इसको वॉश कर लो साबुन से, क्योंकि ऑयल रहेगा तो टेप ये पकड़ेगी नहीं। ठीक है ना, स्किन को छूट जाएगी। तब आप वॉश करके चाहे यहाँ पे मसाज करके लगाओ, चाहे यहाँ पे मसाज करके लगाओ। ये स्टार मैग्नेट होती है, ये आप देख रहे होंगे, बार बार हम दिखा रहे हैं, स्टार मैग्नेट है। इसको आप K3 पॉइंट पे लगा लीजिए। अगर ल्यूकोरिया की प्रॉब्लम है तो दोनों तरफ लगाएंगे, चाहे लेफ्ट और राइट दोनों लेग्स में, चाहे सुजोग में भी लगाएंगे। लेकिन कान में अगर आवाज आने वाली बात है, अगर कान में आवाज आती है तो जिस कान से आवाज आती है उसी में लगाएं, दोनों तरफ नहीं लगाना है। जिनके हाथ पैर ठंडे रहते हैं, दोनों हाथ पैर ठंडे हैं, तो दोनों तरफ लगाएंगे। ठीक है, और अगर सुजोग में हम ये मैग्नेट यूज करते हैं, सुजोग में इस K3 पॉइंट पर आप मैग्नेट लगाएंगे और टेप लगा देंगे। अब सेम, अगर दोनों तरफ बॉडी में प्रॉब्लम है तो दोनों फिंगर्स पे लगाएंगे, और एक तरफ है तो किसी एक तरफ लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब आपको करना क्या है, ये मैंने आपको मैग्नेट से बता दिया, कलर से बता दिया। अब आपको इस मैग्नेट को, जैसे हम हर बार बताते हैं, मिनिमम 8 घंटे के लिए तो रखना ही रखना है।
और 10-12 घंटे के लिए आप इस मैग्नेट को रख सकते हैं, स्टार मैग्नेट को। कोशिश करो रात में लगाओ, रात में लगाओगे तो क्या है कि सुबह तक आप आराम से इसको निकाल देंगे, रात में आपको दिक्कत नहीं होगी, वरना दिन में आपको काम वाम करना होता है तो इतना अच्छे से नहीं हो पाता है। ठीक है दोस्तों, हमने आपको पॉइंट बताया, तो आगे भी हम ऐसी वीडियोस बनाते रहेंगे। मिलते हैं हम आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में।